بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. اقرأ بسم ربك الذي خلق. پڑھو اے نبی اپنے رب کے نام کے ساتھ جس نے پیدا کیا. خلق الانسان من علق. جمے ہوئے خون کے ایک لوتھڑے سے انسان کی تخلیق کی. اقرأ وربك الأكرم. پڑھو اور تمہارا رب بڑا کریم ہے. الذي علم بالقلم. جس نے قلم کے ذریعے سے علم سکھایا. علم الانسان ما لم يعلم. انسان کو وہ علم دیا جسے وہ نہ جانتا تھا. السلام علیکم. We start our class with the name of Allah who is the most beneficent and the most merciful. This is class 3 and the period is mathematics. And the video number is 6. Week number is also 6. I hope you have complete your week number 5 work in your copies and books. Students, you know, your copies is collecting in the first week of September. So you have must complete your all work. In our last video, we have starting unit number 7, which is lines and angle, and we have complete our lesson number 1, which is lines. I hope you have remembered it. What is a line? Line is a collection of a point, and in this lesson we have discussed about two types of line, parallel lines and the perpendicular lines. What is parallel lines? The lines that can never be meet, that do not meet, are called the parallel lines. And what are the perpendicular lines? The lines which meet at a right angle are called the perpendicular lines. Today we are starting our lesson number 2, which is angles and degrees. So first you make the title page of unit number 7, and the lesson number is 2, angles and degrees. Okay students, what is the angle? In geometry, angle is a figure. Angle kya hai? Ek figure hai, that is formed by meeting two lines like this. Look at this. This is a line and this is another line. These two lines are meet at a common end point. You can see here, these two lines are meet at a common end point. So this figure is called an angle. Okay, this figure is called an angle. Angle is measured in degrees. Angle kis mein measure kiye jaate hain? Degrees mein measure kiye jaate hain by using a protractor. Look at the definition of angle. A figure that is formed by two lines which are meet at a common end point. You can see here, these two lines are meet at this end point. Okay, so this figure is called an angle. Angle is measured in degrees and by using protractor. You can see here, this is a protractor. There are three types of angle: right angle, acute angle and the obtuse angle. Look at here. Right angle acute angle and the obtuse angle. Now what are right angle, acute and obtuse angle? The angle which is equal to 90 degree, wo angle jo 90 ke equal hota hai, it is called a right angle. Like this, this line and this line are meet at this point and this make an angle of 90 degree. Okay, so this angle is called a right angle. This type of angle is called a
right angle. Look at the definition. The angle which is equal to 90 degree. ऐसा एंगल जो 90 डिग्री के इक्वल होता है वो कौन सा एंगल कहलाता है? राइट एंगल. द नेक्स्ट वन इज एक्यूट एंगल. नाउ दोस द एंगल व्हिच इज लेस देन 90 डिग्री. ऐसा एंगल जो 90 से क्या हो, लेस हो, दिस एंगल इज कॉल्ड एन एक्यूट एंगल. लाइक दिस, दिस इज अ राइट एंगल. ठीक है, अब एंगल इससे लेस भी हो सकते हैं और इससे ग्रेटर भी हो सकते हैं, मोर भी हो सकते हैं 90 से. वो एंगल जो 90 से लेस हो मीन्स इट इज लेस देन 90 डिग्री. सो दिस एंगल इज कॉल्ड एन एक्यूट एंगल. दिस टाइप ऑफ एंगल इज कॉल्ड एन acute angle. You can see here, this is an acute angle. Look at the definition. The angle which is less than 90 degree. ठीक है, it's called an acute angle. And the angle which is more than 90 degree is called an obtuse angle. Like this. This is a right angle, okay? अब angle इससे more भी हो सकते हैं 90 से. This is a right angle. You can see here. Now this angle is more than 90 degree, okay? This angle is more than 90 degree. So this type of angle is called an obtuse angle. This type of angle is called an obtuse angle. Look at both angle. This is an acute angle and this is an obtuse angle, because this angle is less than 90 degree and this angle is more than 90 degree. Look at the definition. The angle which is more than 90 degree is called an obtuse angle. Okay students, I hope you have understand. Now look at the exercise on page number 64, question number 2. Write acute, obtuse or right angle for each of these angles. You have some angles. You can see here on your book, page number 64. There are some angles. Use your folded, sorry. ये हमने question number 1 skip किया है, तो आप इससे नहीं करेंगे. बस आप इसको देखेंगे careful होकर कि कौन सा angle acute है और which angle is obtuse and which angle is right angle. Look at question number 2. Students, you have to complete this definition in your copies. Question number 2 on page number 64. Look at angle A. It is an acute angle because it is less than 90 degrees. So we write here acute angle. In part A, you write acute angle. Look at angle B. This angle is more than 90 degree. So this angle is an obtuse angle. So we write in part B an obtuse angle. Okay. Part C. Look at angle C. It is also less than 90 degree. So it is also an acute angle. We write here acute angle. Look at angle D. It is also an obtuse angle, okay, because it is more than 90 degree. So we write here obtuse angle. Look at part E. Look at this angle. This angle is also an obtuse angle because it is more than 90 degree. So we write in part E obtuse angle. Look at part F. Look at this angle. This angle is equal to 90 degree. So this angle is a right angle. We write part F right angle. Okay students, you have to solve part G and H yourself, and you have to complete this work in your copy, not in your book.
You have to complete this work in your copy. Now look at question number 3. Estimate the size in degrees of each of the angle for question number 2. Question number 2 में आपको जो angles given हैं, आपने उनके size estimate करने हैं. What is the estimation? Estimation is our thought, our judgmental value. ठीक है? It is may be equal to our answer. ठीक है? वो answer के equal भी हो सकती है और nearest भी हो सकती है. Estimate is our thought और judgmental value. ठीक है? आप angles को देखेंगे careful होकर कि उसकी measurement क्या हो सकती है. By using protractor हम angles को measure करते हैं. लेकिन यहाँ पर आपने प्रोटेक्टर यूज नहीं करना, बल्कि आपने अपनी एक एस्टिमेटेड वैल्यू बतानी है कि इस एंगल की मेजरमेंट क्या हो सकती है. लुक एट क्वेश्चन नंबर 3. पेज नंबर 65 angle and estimated value. Okay, estimated size. और यहां पे आपको एक सर्कल नजर आ रहा है. दिस इज द सिंबल ऑफ द डिग्री. ओके, ये डिग्री का सिंबल है. एस्टिमेट साइज इन डिग्रीज. डिग्रीज में मेजर करते हैं एंगल्स को. ए बी सी डी ई एफ जी एंड एच. ओके स्टूडेंट्स, नाउ लुक एट द एंगल फ्रॉम क्वेश्चन नंबर 2. क्वेश्चन नंबर 2 में जो एंगल्स बने हैं उन्हें आपने केयरफुल होकर देखना है कि कितनी इसकी मेजरमेंट हो सकती है. लुक एट द एंगल ए. इट इज लुक लाइक दैट. ठीक है, ये एंगल इस तरह का है. योर डी स्टार्टेड फ्रॉम जीरो. आपकी डी कहां से स्टार्ट होती है? जीरो से. तो यहां जो मेजरमेंट होगी एंगल की वो तो जीरो होगी. फिर आगे इंक्रीज होते रहेंगे. इट विल कम 10, 20, 30, 40 एंड देन 50. सो यू कैन सी हेयर इट मे बी दिस एंगल मे बी 40 डिग्री और मे बी 50 डिग्री. ये एंगल 40 डिग्री का भी हो सकता है और 50 डिग्री का भी हो सकता है. ओके, ये एंगल 40 का भी हो सकता है और 50 का भी. अब हम इसको जब प्रोटेक्टर की हेल्प से मेजर करेंगे तब हमें इसकी एक्यूरेट वैल्यू पता चलेगी कि इसकी मेजरमेंट क्या थी. अभी तो हम एस्टिमेट कर रहे हैं. सो यू राइट हेयर 40 डिग्री. ओके, नाउ लुक एट एंगल बी. यू कैन सी हियर दिस इज एन ऑब्ट्यूज एंगल. ओके, ये क्या है? एक ऑब्ट्यूज एंगल है. अब इसकी मेजरमेंट क्या होगी? इट इज लुक लाइक दैट. ओके, अब यहां तो आपका 90 डिग्री का एंगल होता है. राइट एंगल, 90 डिग्री एंगल. नाइन्टी के बाद क्या होगा? 100, 110, 120, 130, 140. Your D is completed on 100 and
180 पर आपकी डी क्या होती है, कंप्लीट हो जाती है. 180 डिग्री इज द एंगल ऑफ अ स्ट्रेट लाइन. स्ट्रेट लाइन का एंगल होता है 180 डिग्री. ओके, 180 पर आपकी क्या बन जाती है, स्ट्रेट लाइन. लाइक दिस आपकी स्ट्रेट लाइन बनेगी यहाँ पर 180 डिग्री पर. इसका एंगल पूरा कंप्लीट इस तरह से हो जाएगा. ऑल राइट, सो द मेजरमेंट ऑफ दिस एंगल मे बी 140 और मे बी 150. सो वी राइट हियर 150 डिग्री. 140 भी हो सकती है, 150 भी. जब हम एक्यूरेट इसको मेजर करेंगे तो हमें पता चलेगी. लुक एट एंगल सी. एंगल सी इट मे बी 70 डिग्री. सो वी राइट हियर 70 डिग्री. एंगल डी इज ऑल्सो एन ऑब्ट्यूज एंगल. ठीक है, इसकी मेजरमेंट ऑब्ट्यूज, ये इसकी मेजरमेंट 90 से ज्यादा ही होगी. ठीक है, सो वी राइट हियर 130 डिग्री. लुक एट पार्ट ई, इट इज ऑल्सो एन ऑब्ट्यूज एंगल. ओके, ये एक ऑब्ट्यूज एंगल है तो इसकी मेजरमेंट भी 90 से क्या होगी, ग्रेटर ही होगी. सो इट मे बी 110 डिग्री. एंड एफ पार्ट एफ इज अ राइट एंगल. सो द राइट एंगल इज इक्वल टू 90 डिग्री. तो हम 90 डिग्री ही लिखेंगे यहाँ पर. लुक एट पार्ट जी, इट इज एन एक्यूट एंगल. इट मे बी 20 और 30. ऑल राइट, सो वी राइट हेयर 30 डिग्री. एंड पार्ट एच, इट इज ऑल्सो एन अ राइट एंगल. ठीक है, ये एक राइट एंगल ही है. सो द मेजरमेंट ऑफ राइट एंगल इज इक्वल टू 90 डिग्री. सो वी राइट हेयर 90 डिग्री. ओके, नाउ लुक एट क्वेश्चन नंबर 4. ड्रॉ 3 डिफरेंट एक्यूट एंगल्स. यू हैव टू ड्रॉ 3 डिफरेंट एक्यूट एंगल, एस्टिमेट देयर साइज इन डिग्रीज. और उनके साइज भी आपने एस्टिमेट करने विदाउट यूजिंग प्रोटेक्टर. आपने 3 एंगल ड्रॉ करने हैं जो कि क्या होने चाहिए, एक्यूट होने चाहिए. और उनके साइज भी आपने क्या करने, एस्टिमेट करने कि उनके साइज भी क्या होंगे. और पार्ट बी में ड्रॉ 3 डिफरेंट ऑब्ट्यूज एंगल. पार्ट बी में आपको 3 डिफरेंट ऑब्ट्यूज एंगल ड्रॉ करना है एंड एस्टिमेट देयर साइज इन डिग्रीज. और एस्टिमेट करना है उनके साइज को किसमें, डिग्रीज में. लुक एट क्वेश्चन नंबर 4 पार्ट ए. वी हैव ड्रॉ एंगल बाय यूजिंग अ स्केल. फर्स्ट यू ड्रॉ अ बेस लाइन. ओके, दिस इज अ बेस लाइन. एंड देन मेक अनदर लाइन टू मेक अ एक्यूट एंगल. एक्यूट एंगल बना रहे हैं आप. ठीक है, सो यू मेक अनदर लाइन. व्हाट इज द मेजरमेंट ऑफ, व्हाट इज द साइज ऑफ दिस एंगल. इसका साइज क्या हो सकता है, इट मे बी 50 डिग्री. सो वी राइट हियर 50 डिग्री. ओके, नाउ लुक एट अनदर एंगल. ड्रॉ द बेस लाइन. ओके, दिस इज द बेस लाइन. एंड देन ड्रॉ अनदर लाइन टू मेक एन एंगल. You can see it is greater than this. So we write here it may be 70 degree. Okay. Now look at another angle. First draw baseline. Then draw another line to make an angle. Okay, students. The measurement of this angle is less as compared to both of this. So we write here it may be 30 degree. Okay, there is your choice to make an acute angle. आपकी मर्जी है, आप जिस साइज की भी acute angle बनाएं, बस वो 90 से क्या होने चाहिए, less होने चाहिए. Now look at part B. Okay, students. In part B, draw 3 different obtuse angle, estimate their size in degrees. Now you have to make an obtuse angle and estimate their size. Question number 4 and part B on page number 65. Obtuse angle banane ke liye bhi you follow the same pattern. First draw a baseline by using a scale. Okay, and then draw another line which is
ग्रेटर देन 90 डिग्री। ठीक है, ये तो 90 डिग्री का एंगल हो जाएगा आपका। अब आपको 90 से मोर करना है, सो यू मेक, सो यू ड्रो दिस लाइन। दिस इज एन ऑब्ट्यूज एंगल विच मेजरमेंट मे बी 100 डिग्री। ओके, ये 100 डिग्री का हो सकता है। ड्रॉ अनदर एंगल, फर्स्ट मेक अ बेस लाइन एंड देन ड्रॉ अनदर लाइन टू मेक एन ऑब्ट्यूज एंगल। It may be 120 degree. Okay, now make another angle. It may be 140 degree. Okay, size are estimated and the angles are not drawn off protractor. Protractor से नहीं बने हैं आपके angles, बल्कि आपने ये खुद scale से बनाए हैं, acute और obtuse angle, उनके size भी क्या किए आपने, estimate. Now look at the diary related to this lesson. Do question number 1 part E, G and H from page number 64. Also make 2 different acute and obtuse angle and estimate their size. Okay students, now we start our lesson number 3, which is measuring angle. Lesson number 3 is measuring angles. Okay student, now we are starting lesson number 3, which is measuring angle, and we measure angle by using a protractor. You can see here, this is a protractor. You have to use this protractor for measuring your angles. Look at question number 1. Write the angles for each of these. You have a protractor. You can see here, okay, on which different size of angles are available. ठीक है, यहाँ पर आपको different colors से angle नजर आ रहे हैं. आपको इनकी measurement बतानी है कि what is the measurement of this angle. Look at question number 1. On page number 66, part A, this is the symbol of angle. Okay, this is the symbol of angle, angle B C D. You have to find out the measurement of angle B C D is equal to dash.
okay, and you have a protector on which different angles are make with different colors. This is a protector. In simple we say that a D, ठीक है, D भी कहते हैं इसे. नाइन्टी डिग्री यू कैन सी हेयर, यहाँ पे आपके पास 90 डिग्री लिखा हुआ होता है एंड द एंगल स्टार्टेड फ्रॉम 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 एंड देन 90. आफ्टर 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 120, 130, 140, 150, 160, 170 and the 180. ओके, 180 पर आपकी स्ट्रेट लाइन फॉर्म होती है, ठीक है. द एंगल ऑफ अ स्ट्रेट लाइन इज इक्वल टू 180 डिग्री. 180 डिग्री पर क्या होता है, आपकी स्ट्रेट लाइन फॉर्म हो जाती है. आप देख सकते हैं कि प्रोटेक्टर पर क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज दोनों ही स्केल है. मीन्स दिस इज द एंटी क्लॉकवाइज स्केल एंड यहां से भी एक काउंटिंग स्टार्ट हो रही है, 0, देन 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, ओके, देन 90, 90 के बाद 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170 एंड देन 180, ओके. आप दोनों ही स्केल यूज कर सकते हैं, डिपेंड करता है आपका एंगल किस तरह से मेक हुआ है, किस तरह बना हुआ है. You can see here there is a point of C and this line is B and this line is A, A, C and B. This is the point of H. And this is the point of G and this is the point of F. This is the point of E and then D. It is point D. Okay, students? Now look at part A. You have to find out the measurement of angle B, C and D. B, C and D. Look at here. This is a line B, C and D. B, C and D. It is an obtuse angle. Okay, students, you have to measure the size of angle B, C and D. You can see here B, C and D. It is an obtuse angle. So we write the measurement of above the 90 degree. ठीक है, 150 and 160. You can see here it is 150 or 160 के center से ये line pass हो रही है. So it may be it is 150 degree.
द मेजरमेंट ऑफ दिस एंगल इज 155 डिग्री. लुक एट दिस, दिस लाइन इज पास फ्रॉम 150 एंड 160. ठीक है, सेंटर से पास हो रही है, आप उसको काउंट भी कर सकते हैं. इट इज 155 डिग्री. द मेजरमेंट ऑफ दिस एंगल इज 155 डिग्री. नाउ लुक एट एंगल बी सी एंड ई. लुक एट हियर एंगल बी सी एंड ई. दिस इज लाइन बी सी एंड ई. दिस इज लाइन ई. इट इज ऑल्सो एन ऑब्ट्यूज एंगल. ठीक है, ये एक और ऑब्ट्यूज एंगल है. इसकी मेजरमेंट भी 90 से क्या होगी, ग्रेटर होगी. यू कैन सी हियर इट इज ऑन 140 डिग्री. ठीक है, 140 डिग्री से लाइन पास हो रही है. सो द मेजरमेंट ऑफ दिस एंगल इज 140 डिग्री. नाउ लुक एट द एंगल बी सी एंड एफ. दिस इज द सिंबल ऑफ एंगल. ओके, एंगल बी सी एंड एफ. एंगल बी सी, दिस इज द लाइन ऑफ बी सी एंड यू कैन सी हियर एफ. बी सी एंड एफ इट इज इक्वल टू 90 डिग्री बिकॉज इट इज द राइट एंगल. So the measurement of a right angle is equal to 90 degree. Okay. Now look at angle BC and G. Line BC, this is the line of BC and this is the line of G. BC and G, it is an acute angle. ठीक है, ये क्या है? Acute angle है. The measurement of this is 50 degree. Sorry, 55 degree. दिस लाइन इज पास फ्रॉम 55 एंड 60. 55 और 60 के सेंटर से लाइन पास हो रही है. सो द मेजरमेंट ऑफ दिस लाइन, दिस एंगल इज 55 डिग्री. नाउ व्हाट इज द मेजरमेंट ऑफ एंगल बी सी एच. लुक एट हियर एंगल बी सी एंड एच. बी लाइन बी सी एंड दिस इज एच. एंगल बी सी एंड एच इट इज एन एक्यूट एंगल. ठीक है, एक्यूट एंगल 90 से कम इसकी क्या होगी, मेजरमेंट होगी. इट इज पास फ्रॉम 30 डिग्री. 30 डिग्री से पास हो रही है लाइन. सो द मेजरमेंट ऑफ दिस एंगल इज 30 डिग्री. नाउ लुक एट द एंगल ए सी एंड जी. अब आपको एंगल ए सी जी देखना है. दिस इज द लाइन ऑफ ए सी. ठीक है, ये ए सी लाइन है एंड दिस इज द जी जी लाइन. ए सी एंड जी इट मेक एन ऑब्ट्यूज एंगल. ऑब्ट्यूज एंगल फॉर्म हो रहा है, तो आप 90 से अबव वाले स्केल से यूज करेंगे. 90 से ग्रेटर देन वाली वैल्यू लिखेंगे यहां पर आप. ए सी एंड जी इट इज पास फ्रॉम 120 एंड 130. इट इज पास फ्रॉम द सेंटर ऑफ 120 एंड 130. 120 और 130 के सेंटर से लाइन पास हो रही है. सो 120 और 130 के सेंटर में क्या होगा, इट इज 125. सो द मेजरमेंट ऑफ दिस एंगल इज 125 डिग्री. ओके स्टूडेंट्स, नाउ लुक एट क्वेश्चन नंबर टू ऑन पेज नंबर 67. यूज अ प्रोट्रैक्टर टू मेजर दीज एंगल्स. आपने आप प्रोट्रैक्टर यूज करना है और साइज मेजर में करना है इन एंगल्स के. मेजर द साइज ऑफ दिस एंगल एंड दिस एंगल इज एक्स वाई एंड जेड. एक्स वाई जेड एंगल है आपके पास. यू हैव टू मेजर द साइज ऑफ दिस एंगल बाय यूजिंग प्रोट्रैक्टर. ठीक है, प्रोट्रैक्टर आपने किस तरह रखना है. You can see here there is a center of your protractor. ठीक है, यहाँ पे आपके protractor की center line होती है. You have to line up the center of your protractor on the end point. ठीक है, इस center line को आप अपनी angle के end point पर रखेंगे and then measure the size of angle. 10, 20, 30, 40. It is an acute angle. ठीक है, acute angle है तो आप less than 90 वाले scale use करेंगे. You can see here. द साइज ऑफ दिस एंगल इज 85 डिग्री. ठीक है, जब आप मेजर करेंगे बुक से इस एंगल के साइज को विद द हेल्प ऑफ प्रोटेक्टर, तो आप देखेंगे कि इसकी मेजरमेंट क्या होगी, 80 डिग्री. इट इज इक्वल टू 80 डिग्री. यू कैन सी हियर इट इज इक्वल टू 80 डिग्री. ठीक है, 80 लिखा हुआ नजर आ रहा है आपको रही पर. यू कैन सी हियर देयर इज 80 डिग्री. द मेजरमेंट ऑफ दिस एंगल इज इक्वल टू 80 डिग्री. ओके, नाउ लुक एट बी. इट इज एन ऑब्ट्यूज एंगल. ओके, ऑब्ट्यूज एंगल आपके पास है. आपको जस्ट इसके मेजरमेंट करनी है. ड्रॉ नहीं करना ही नहीं, ये ड्रॉ हुए भी दिए आपको. जस्ट मेजर द एंगल.
Okay, so this is the angle B, which is L, M and N. L, M, N angle है ये. आपको इसकी measurement करनी है. Look at the center of your D. Line up your protractor on the end point of your angle. This is the end point. ठीक है, center के D के center को आप line के end point पर रखेंगे and then measure the angle. ठीक है, you can see here. It is 150 degree. It is an obtuse angle, so we use more than 90 degree scale. ठीक है, 90 degree से ज़्यादा वाला scale आप use करेंगे protector पर. ठीक है, the measurement of this angle is 150 degree. You can see here it is 150 degree. So we write here 150 and degree. Degree is the okay. Now look at part C. This angle is look like that. Okay, इस तरह का angle है आपके पास. आपको इसके measurement करनी है A, B and then C. अब आप प्रोटेक्टर को किस तरह रखेंगे. दिस इज द एंड पॉइंट ऑफ योर एंगल. एंड पॉइंट पर प्रोटेक्टर के सेंटर को रखेंगे. ठीक है, दिस इज द सेंटर ऑफ योर प्रोटेक्टर. आप इस तरह रखिए प्रोटेक्टर को. लाइन अप योर प्रोटेक्टर ऑन द एंड पॉइंट ऑफ योर एंगल एंड देन मेजर द साइज. इट इज एन एक्यूट एंगल, सो वी यूज लेस देन 90 डिग्री स्केल. ओके, यू कैन सी हियर द लाइन इज पास फ्रॉम 30 एंड 40. 30 और 40 के सेंटर से ये लाइन पास हो रही है. ठीक है, सो इट मे बी 35 degree. ओके, यू हैव टू यूज दिस प्रोटेक्टर. आपको ये प्रोटेक्टर यूज करना है लाइन्स एंगल्स को मेजरमेंट करने के लिए बुक पर. ऑल राइट, नाउ लुक एट द ट्राई दिस. लुक बैक एट द एंगल्स इन क्वेश्चन नंबर 3 ऑन पेज नंबर 65. पेज नंबर 65 यू एस्टिमेट द साइज ऑफ ईच एंगल. आपने अभी लास्ट लेसन में हमने क्या किया था, एस्टिमेट किया था इन एंगल्स के साइज को. ठीक है, विदाउट यूजिंग प्रोटेक्टर. प्रोटेक्टर हमने यूज नहीं किया था, बल्कि हमने इनके साइज को क्या किया था, एस्टिमेट. जज की थिंग की वैल्यू के क्या हो सकती है. अब आपसे कह रहे हैं मेजर ईच एंगल विद अ प्रोटेक्टर टू सी हाउ एक्यूरेट योर एस्टिमेट वाज. कह रहे हैं कि आप क्या करिए, मेजरमेंट करिए विद द हेल्प ऑफ प्रोटेक्टर और देखिए कि आपके जो एस्टिमेट थे वो कितने ज्यादा एक्यूरेट थे. ओके स्टूडेंट्स, यू हैव टू मेजर दिस एंगल फ्रॉम book page number 64 with the help of protractor and then write here. Okay, यहाँ पर आपने estimated size लिखने हैं. Estimated size वही लिखने हैं आपने जो last हमने question number 3 में लिखे थे. इस ठीक है, इस column में आप estimated size लिख लेंगे last page से देखकर and then write the accurate actual angle. Actual angle यानी उसको measurement करने के बाद जो यहाँ पर measurement आ रही होगी वो आप यहाँ पर लिखेंगे. All right. Now we are starting our lesson number 4, which is drawing angles. Unit number 7, lines and angle, and the lesson number is 4, drawing angles. Now you have to draw the angles. Look at question number 1, you have to draw the angle 50 degree. ठीक है, आपको 50 degree का angle draw करना है. Question number 1. On page number 68, part A, it's 50 degree. Okay, you have to draw the angle of a 50 degree. Angles draw करने के लिए first you draw a baseline. ठीक है, you draw a baseline like this. This is a baseline. Okay, and then by using protractor, this is a protractor. Line up your protractor at any one end point. किसी भी end point पर आप protractor को रख सकते हैं, इस point पर भी और इस point पर भी. We keep up the point protractor on this point. Okay, we have to draw the angle of 50 degree. 50 degree का angle draw करना है आपने. 50 degree is the less than 90 degree, so we use less than 90 degree scale. You can see here it is 50 degree. Okay, mark the angle for 50 degree. First you mark
ओके आप जी रखकर पहले क्या करेंगे, मार्क करेंगे एंड देन ड्रॉ लाइन. ठीक है, ये मार्क आपने कर लिया 40 डिग्री के एंगल का एंड देन ड्रॉ लाइन. ओके दिस इज द एंगल ऑफ 50 डिग्री. ऑल राइट, नाउ लुक एट द एंगल बी, इट इज 75 डिग्री. ओके फर्स्ट यू ड्रॉ द बेस लाइन बाय द हेल्प ऑफ स्केल. दिस इज द बेस लाइन एंड देन लाइन अप योर प्रोटेक्टर एट एनी वन एंड पॉइंट, किसी भी एंड पॉइंट पर आप रख सकते हैं प्रोटेक्टर को. ठीक है, लाइन अप योर प्रोटेक्टर ऑन दिस एंड पॉइंट एंड वी हैव टू ड्रॉ द एंगल ऑफ 75 डिग्री. 75 डिग्री यू कैन सी हियर, 80 डिग्री एंड 70 डिग्री. 70 डिग्री और 80 डिग्री के सेंटर में यू हैव सीन हियर देयर इज अ शॉर्ट लाइन. ओके इट इज अ 75 डिग्री. ठीक है, ये 75 डिग्री की मेजरमेंट है. मार्क दिस लाइन. ठीक है, पहले आप क्या कर लेंगे, मार्क कर लेंगे एंड देन ड्रॉ द लाइन. दिस इज द एंगल ऑफ 75 डिग्री. ओके नाउ लुक एट पार्ट डी, इट इज 120 डिग्री. यू हैव टू ड्रॉ द एंगल ऑफ 120 डिग्री. 120 डिग्री 90 डिग्री से ज्यादा मेजरमेंट साइज है इसका, सो यू मेक द ऑब्ट्यूज एंगल. मेथड इज सेम, फर्स्ट ड्रॉ द बेस लाइन बाय द हेल्प ऑफ स्केल. ओके दिस इज द बेस लाइन, देन लाइन अप योर प्रोटेक्टर एट एनी वन एंड पॉइंट, किसी भी एक एंड पॉइंट पर आप अपने प्रोटेक्टर को रखिए लाइक दिस एंड 120 डिग्री इज मोर देन 90 डिग्री. डिग्री से ज्यादा मेजरमेंट है इसकी, सो यू कैन सी हियर 90, 100, 110 एंड देन 120. फर्स्ट यू मार्क. ठीक है, आप पहले मार्क कर लीजिए एंड देन ड्रॉ द लाइन. दिस इज द एंगल ऑफ 120 डिग्री. ओके स्टूडेंट्स, नाउ लुक एट क्वेश्चन नंबर 3. हियर आर सम स्केचेस ऑफ सम एंगल. यू कैन सी हियर, यहां आपको कुछ स्केचेस गिवन है एंगल्स के. ड्रॉ देम एक्यूरेटली यूजिंग अ प्रोटेक्टर. आपको जो है इनको ड्रॉ करना है बाय द हेल्प ऑफ प्रोटेक्टर. नाउ लुक एट क्वेश्चन नंबर 3. डिग्री, यू हैव टू ड्रॉ द एंगल ऑफ 45 डिग्री. फर्स्ट ड्रॉ द बेस लाइन विद द हेल्प ऑफ स्केल, देन लाइन अप अ प्रोटेक्टर ऑन एनी वन एंड पॉइंट. ठीक है, इस एंड पॉइंट पर आप प्रोटेक्टर के सेंटर को रखेंगे एंड देन मार्क 45 डिग्री. यू कैन सी हियर 40 एंड 50 डिग्री. ठीक है, 40 और 50 डिग्री के सेंटर में यू कैन सी हियर देयर इज अ 45 डिग्री. फर्स्ट यू मार्क एंड देन ड्रॉ लाइन. दिस इज द एंगल ऑफ 45 डिग्री. ओके स्टूडेंट्स, नाउ यू हैव टू कंप्लीट पार्ट बी सी डी योरसेल्फ. लुक एट क्वेश्चन नंबर 4. ड्रॉ द फॉलोइंग एंगल्स ऑन द गिवन लाइंस. अब आपको लाइंस गिवन है, यू हैव टू ड्रॉ द एंगल्स. क्वेश्चन नंबर 4 ऑन पेज नंबर 69. लुक एट पार्ट ए, एंगल ए बी एंड सी इज इक्वल टू 46 डिग्री. ठीक है, यू हैव अ लाइन. ठीक है, आपके पास एक लाइन बनी हुई है विच इज ए एंड बी. लाइन ए बी, यू हैव टू ड्रॉ एन एंगल ऑफ 46 डिग्री. आपको 46 डिग्री का एंगल इस पर क्या करना है, ड्रॉ करना है. लाइन अप योर प्रोटेक्टर ऑन दिस एंड पॉइंट एंड ड्रॉ द एंगल ऑफ 46 डिग्री. 40
40 के बाद आप ये शॉर्ट लाइंस काउंट करेंगे. यू कैन सी हियर देयर इज द 46 फर्स्ट मार्क एंड देन ड्रॉ द लाइन. दिस इज द पॉइंट सी. ओके दिस पॉइंट इज सी. दिस इज द एंगल ए बी एंड सी. इट इज 46 डिग्री. ऑल राइट नाउ लुक एट बी. एंगल एफ जी एच. यू हैव टू ड्रॉ एंगल एफ जी एंड एच इक्वल टू 82 डिग्री. यू हैव अ लाइन लाइक दिस. दिस इज लाइन एफ एंड जी. लाइन अप योर प्रोटेक्टर ऑन एनी वन एंड पॉइंट एंड मार्क ऑन 82. यू कैन सी हियर देयर इज 80. ठीक है 80 के बाद दो शॉर्ट लाइन आप और काउंट कर लीजिए 81 एंड 82. देन मार्क ओके एंड देन ड्रॉ द लाइन. दिस इज द एंगल ऑफ 82 डिग्री एंड दिस इज द पॉइंट एच. दिस इज एंगल एफ जी एंड एच. यू हैव टू सॉल्व पार्ट सी डी ई एफ ई एंड एफ योर सेल्फ एंड द सोल्यूशन हैज बीन गिवन टू यू. नाउ लुक एट द डायरी. You complete all work from given solution, page number 24, 30, 35, 38 and 40, okay? And draw the angles. You have to draw these angles 15 degree, 135 degree, 170 degree and then 20 degree. Okay student, you have to complete these angles in your copy and complete question number 4. Do question number 4 part C, D, E and F from page number 69. Okay students, okay you have to complete your all work, okay, because copies is collecting in the first week of September. I hope you have got it. If you have any confusion, so you keep watch this video again and again. Thank you. Allah Hafiz.